अस्सलामुअलैकुम। AMR टू गेयर क्लिनिक रावलपिंडी। आज हम होंडा सिटी 2008 मॉडल का इंजन कंप्लीट इंजन ओवरऑल कर रहे हैं। ये इसका ब्लॉक बैड ऑयल यूज़ करने की वजह से इंजन की परफॉर्मेंस जो बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, इसमें हम कंप्लीट इंजन ओवरऑल कर रहे हैं। क्रैंक शाफ्ट, कनेक्टिंग रॉड, पिस्टन, हेड कंप्लीट। अब इसमें कंप्लीट बोर करवा दिए गए हैं। खराब का काम कंप्लीट होने के बाद ये इंजन हमारे पास पहुंच गया। इसकी कंप्लीट वॉश होगा, सफाई होगी, उसके बाद दोबारा फिटिंग स्टार्ट हो जाएगी। इसमें इसका कंप्लीट सामान खोल लिया गया है। PCV वाल जो इसका टूटा हुआ था, जिसकी वजह से इंजन ऑयल लीक होता रहा है इस सारे हिस्से पे। यह PCV वाल टूटे होने की वजह से इसका इंजन ऑयल भी लीक होता रहा। और इस इंजन में हम कंप्लीट सामान न्यू यूज़ कर रहे हैं, ओरिजिनल होंडा का सामान, जिसमें कनेक्टिंग रॉड, पिस्टन, तमाम बिग एंड पीस, स्मॉल एंड पीस, ऑयल पंप, न्यू ऑयल पंप। बाकी इसका अपना सामान ये सारा वॉश हो चुका है और ब्लॉक कंप्लीट वॉश होगा। सम चैम्बर, इसकी टाइमिंग प्लेट प्रोसेस में वॉश होने के। इसके बाद ये इसका हेड कंप्लीट बिल्कुल रेडी है। इसके टैपट वगैरह क्लियरनेस हो चुकी है, टैपटों की भी। इस पर हेड फेस करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि हेड की पोजीशन बहुत अच्छी थी। वाल न्यू इंस्टॉल कर दिए गए, वाल सीने और वाल ग्राइंडिंग होगी। उसके बाद ये फिट होने के लिए बिल्कुल रेडी है। बाकी इसमें आप सामान होंडा का ओरिजिनल सामान जो यूज़ होगा, इसमें ओरिजिनल होंडा का हेड जैकेट, TP की रिंगें, इनटेक मैनिफोल्ड का जैन, एग्जॉस्ट का जैन, और रिंग्स वगैरह, मैन सील, स्मॉल सील, टैबट कवर के रिंग, PCV वाल न्यू, ये सारा सामान इसमें दोबारा इंस्टॉल होगा। क्लच प्लेट और फ्लाई व्हील, क्लच प्लेट हमने न्यू सेट डाल दिया और फ्लाई व्हील को फेस करवा लिया। कंप्लीट वॉश होने के बाद, फिटिंग के बाद इंशाल्लाह एक न्यू वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।